गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू नाइन्थ क्लास इंग्लिश। द नेम ऑफ द पोएम इज नो मैन आर फॉरेन, रिटन बाय जेम्स किरकुक। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड द पोएम एंड इट्स फाइव स्टंजास। टुडे वी शैल डिस्कस the short questions and answers of the text. So the first question begins like this: what is this poet about? ei kavita ti kyo bishoy re lekha hoichi aur kyo bishoy re. The poet is about to how all men in the world are equal. Next question, question number 2, what should we remember? Ame kon mone rakhiba uchit? We should remember that no men are strange and no countries are foreign. Next question, that is question number 3. Yes, it is like this. What do you mean by uniform as mentioned by the poet? Kavinko dwara ullekha kara jaitiba darsha jaitiba uniform shabda ra artha tumi kon bujhucha? As mentioned means ullekha kara jaitiba. As mentioned by the poet, the word uniform means the clothing of all the people of all the world or all the people of all the countries in the world. And question number 4 is like this: why are the uniforms different? Kahi ki uniform guda gudi ko bhinna bhinna. The uniforms are different because of different climatic conditions or because of different climates in different countries. Question number 5, what is there beneath all uniform? What is there beneath all uniforms? Samasta prakara uniform tare kon rahichi? There is a single body beneath the There is a single body breathes beneath all uniforms. Next question is, do you all the people on the earth breathe the same way? Prithvi ra samasta loko sei bhari nishwas prashwas niyanti ki? Yes, all the people on the earth breathe the same way. Question number 7, who does our brothers stand for? Amo bhai mane kaha pai byabharto aur amo bhai mane kaha pai byabhar kara jaichi? Our brothers stand for the people who live in our in other countries. Next question is, that is 8, how do they work? Do we वाग लागी देम से माने किपरी चालंती आमे से मानक परी चली थाउ की? दे वाक ऑन द अर्थ एज वी डू, वी आल्सो वाक लाइक देम। क्वेश्चन नंबर 9, व्हाट डस द फ्रेज इन व्हिच स्टैंड फॉर? फोर्थ लाइन फर्स्ट स्टंजा इन होइछि वाक्यांश का पई फ्रेज मींस वाक्यांश वाक्यांश का पई व्यवहार करा जायछि प्रथम पंक्ति चतुर्थ धाड़ी चतुर्थ लाइन मींस धाड़ी स्टंजा मींस पंक्ति द फ्रेज इन व्हिच स्टैंड्स फॉर इन द अर्थ। Next question is, that is 10, where are people buried when they die?
इज इट कमन एवरीवेयर केउटारे लोक माने समाधिस्त हुवंती जेते बेले से माने मरी जानती यह सबुटारे साधारण एक बा एक प्रकार की द पीपल आर बरीड इन द अर्थ व्हेन दे डाई इट इज कमन एवरीवेयर राइट आल क्वेश्चन नंबर 11 दैट इज ऑल पीपल इन द वर्ल्ड आर आवर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स हाउ शुड वी ट्रीट देम पृथ्वीर समस्त लोक आमर भाई और भौणी आम से किपर व्यवहार करवा उचित ऑल पीपल इन द वर्ल्ड आर आवर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वी शुड ट्रीट देम लाइक आवर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स वी शुड ट्रीट देम अकॉर्डिंगली वी शुड ट्रीट देम एज दे आर आवर सिबलिंग्स नेक्स्ट क्वेश्चन इज 12 दैट इज हु डज दे रिफर टू इन द फर्स्ट लाइन ऑफ द सेकंड स्टंजा द्वितीय पंक्तिर प्रथम धाड़ी रे थिबा से माने कहा को बुझाए दे इन द फर्स्ट लाइन ऑफ द सेकंड स्टंजा रिफर्स टू द पॉइंट ऑफ अदर रिफर्स टू द पीपल ऑफ अदर कंट्रीज I said poet, actually it is not a poet, it is the people. Next question is, what do we get from this song? Do people in other countries get it? Surjyong taru ame kona pao? Eha ku anya desara lokomane paanti ki? We get the heat and the light from the sun. The people in other countries also get the same things from the sun. Next, question number 14. Okay, we shall move. Question number 14 is like this. How is air essential to us? Is it essential for the people in other countries? वायु आम पाई किपरी दरकारी अटे अन्य देश लोक मान पाई दरकारी अटे कि एयर इज एसेंशियल टू आज फॉर ब्रीथिंग इट इज आल्सो एसेंशियल फॉर द पीपल इन अदर कंट्रीज नेक्स्ट क्वेश्चन इज कैन वी लिव विदाउट वाटर व्हाट अबाउट द पीपल इन अदर कंट्रीज पानी बिना आम बची पार कि देशर लोक मान कथा कौन नो वी कांट लिव विदाउट वाटर पीपल इन द अदर कंट्रीज अल्सो कैनॉट लिव विदाउट वाटर क्वेश्चन नंबर 16 What are the poor people in other countries aware of? Do you also realize it in the same way? अन्य देशर लोक माने क्यों विषय रे सचेतन अटंदे सेही बळी आमे अनुभव करू कि the people in the other countries are aware of the sun, the air and the water. We also realize it in the same way. Next one is that is who are question number 17 who are benefited if there are peaceful harvests how jadi parishramara phala thik achi tebe keu mane upakrut huanti ebam ki pare if there are peaceful harvests that people of that country are benefited they are fed by those peaceful harvests क्वेश्चन नंबर 18 कैन देर बी पीसफुल हार्वेस्ट इफ देर इज ए वार व्हाट हैपेंस टू पीपल व्हेन देर इज ए वार और आफ्टर ए वार जदि युद्ध लगी रहे तेबे परिश्रमर फल ठीक रही पारिबो कि जदि युद्ध
लगी रही बा युद्ध पर लोक मान कौन हुए देर कैन बी नो पीसफुल हार्वेस्ट इफ देर इज वार पीपुल के नॉट लिव इन पीस इफ देर इज वार और आफ्टर ए वार। क्वेश्चन नंबर 19 व्हाट डज देयर हैंड्स आर आवर्स मीन्स से मान हाथ सब आम मान पर अर्थ कौन दैट मीन्स वी यूज द प्रोडक्ट दि हार्वेस्ट आफ दि लेबर आफ दि पीपुल आफ अदर कंट्रीज सो इन दिस सेंस देयर हैंड्स आर आवर्स इज रिटर्न। देयर हैंड्स आर आवर्स मीन्स द पीपुल आउटसाइड आवर कंट्री वर्क हार्ड यूजिंग देयर हैंड्स फॉर दे लाइवलीहुड एंड वी यूज देयर लेबर वी एंजॉय देयर द फ्रूट ऑफ देयर लेबर। नेक्स्ट वन क्वेश्चन 20 हु डू द वर्ड्स दे एंड आवर्स रिफर टू इन द फर्स्ट लाइन ऑफ द थर्ड स्टंजा तृतीय पंक्तिर प्रथम धाड़ी थिबा से माने ओ आंभ मानकर शब्द गुड़िक क्यों मानक बुझाऊ इन द फर्स्ट लाइन ऑफ द थर्ड स्टंजा दे रिफर्स टू दि पीपुल ऑफ अदर कंट्रीज एंड आवर्स रिफर्स टू दि आईस ऑफ दि पीपुल ऑफ आवर कंट्री। क्वेश्चन नंबर 21 हाउ कैन वी विन अदर पीपुल अन्य लोक मानकर हृदय आम किपरी जीणवा बा अन्य लोक मान को आम किपरी जय करपर वी कैन विन अदर पीपुल बाय लव एंड काइंडनेस व्हाट डज कॉमन लाइफ मीन बर्थ डेथ जॉयफुल इट इज एट मोर सर्वसाधारण जीवनर अर्थ कौन बा साधारण जीवनर अर्थ कौन कॉमन लाइफ मीन्स दि बर्थ डेथ जॉयफुल पीस लेबर यूजिंग हैंड्स एंड आईस इट इज एंजॉइंग दि एंजॉइंग बेनिफिट्स फ्रॉम दि सन दि मून दि एयर एंड दि वाटर इट इज द पीपुल आर कॉमन समस्ते एकावली साधारण। 23 हु टेल्स हैज टू हेट आवर ब्रदर्स आमे भाई आमे आमर भाई मानक घृणा करबा को आम को किए कहंती द पावर हंग्री पीपल क्षमता लोभी टेल अस टू हेट आवर ब्रदर्स आम भाई मानक घृणा करबा को आम को कहंती। क्वेश्चन नंबर 24 व्हाट डज टू हेट आवर ब्रदर्स मीन आम भाई मानक घृणा करबा अर्थ कौन टू हेट आवर ब्रदर्स मीन्स टू हेट दि पीपुल हु लिव इन अदर कंट्रीज। 25 हाउ डू वी डिस्पोजेस आवर ब्रदर्स इन अदर पार्ट्स ऑफ दि कंट्री पृथ्वीर अन्य भागरे रहुथवा आमर भाई मानक आम किपरी अधिकार च्युत करू डिसओन करू वी डिस्पोजेस आवर ब्रदर्स बाय मीन्स ऑफ वार्स और टेकिंग आर्म्स अगेंस्ट इच अदर। 26 ओके व्हाट इज ह्यूमन अर्थ यस मानव पृथ्वी कौन ह्यूमन अर्थ मीन्स द अर्थ ऑफ ऑल ह्यूमन बीइंग्स। 27 हाउ डू वी डिफाइल द ह्यूमन अर्थ डिफाइल मीन्स कलुषित करिया आम मानव भूमि को किपरी कलुषित करू वी डिफाइल द ह्यूमन अर्थ बाय वार एंड हेट्रेडनेस। नेक्स्ट वन इज 28 टू हुम डू वी हार्म बाय गोइंग टू वार
युद्ध को जाई आमे कार क्षति करू का क्षति पहुँचाऊ वी हार्म टू दि ह्यूमन अर्थ बाय गोइंग टू वार। नेक्स्ट 29 व्हाट डज आवर हेल्थ ऑफ फायर मीन आवर हेल्थ ऑफ फायर मीन्स अर्थ कौन अग्निर निहार नर्क आमर निहार नर्क मान कौन आवर हेल्थ ऑफ फायर मीन्स आवर वार विथ अदर्स व्हाट डू यू मीन बाय इनोसेंस ऑफ एज तुम इनोसेंस ऑफ एज रो अर्थ कौन बुझ इनोसेंस ऑफ एज मीन्स द फ्रेशनेस एंड प्यूरीटी ऑफ एज द नेचर हेज ए ब्लेसड आज विथ एंड विथ दिस दैट इज द एंड ऑफ टुडेस 9th क्लास इंग्लिश क्लास वी शैल डिस्कस the other topics in our next class. Till then, bye. Thank you.